हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। आई होप आप अच्छे ही होंगे। तो ये मैंने कुछ लिखा है जो कि वीडियो एडिटिंग में काफ़ी मदद करती है। साउंड इफेक्ट में मैं सुबह से ही लिख रहा था, देख सकते हैं। ये फास्ट एडिटिंग के लिए हो गया और फनी मोमेंट के लिए जो मैं ये लिख रहा था साउंड इफेक्ट है। और ये मेरा पढ़ाई का सेटअप है और वीडियो एडिटिंग का काफ़ी देर से लिख रहा था, तो लिखते लिखते आधी भी कंप्लीट हुआ था। पीछे भी लिखा था जो कि बैकग्राउंड म्यूजिक लगाने का काम आ सकता है। वीडियो के बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए ये था साउंड। और ये एडिटिंग टाइम में ना भूला जाता है, इसके लिए लिखा था। बहुत ही हेल्प करती है ये सब साउंड इफेक्ट है जो कि बहुत ही परफेक्ट वीडियो बैठता है। देखिए मेरा चाचा का लड़का जो लक्खू नाम है, मोबाइल लेकर भाग गया घर से। मोबाइल देखा मोबाइल लेके ले ले। तब नहीं का समय है और हम लोग घूमने आए हैं। मेरे साथ है लक्खू। देखिए हाय बोल दो, वीडियो हाय बोल दिया, इसके लिए आप लोग सब्सक्राइब कर दें। और अभी हम आ चुके हैं अपने गांव के मंदिर के पास, देख सकते हैं। ये पीछे मेरा मंदिर है। कुछ खा रहा है, देखा क्या खा रहा है, देख सकते हैं। ये क्या नाम है इसका, बोलो हिंदी में। का खा रहे हो? क्या टाफी है? आज माई का आने वाला, खुश हो? कितना खुश हो? बहुत ज्यादा। चलो ठीक। तो अभी हम लोग घूम के आ चुके हैं, जा रहे हैं घर। कल बारिश बहुत तगड़ा आ गई, सब खत्म हो गया है। ये मेरे पीछे है जो आपकी खत्म हो चुका है। ये जंगल है, ये जंगल है। अरे यार मैं बीच लिए भी तो मैं गिर जाता। गाना सुनो टेंगे टेंगे वाला जो कि लक्खू गा रहा है। अभी हम लोग आ चुके हैं घूम करके। एक लाइक